अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल इंशाल्लाह ताला। और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। आप सबकी दुआओं से, आप सबके प्यार मोहब्बत से जी वेलकम करती हूँ आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर। और एक और मज़ेदार व्लॉग के साथ मैं आप सबका वेलकम करती हूँ। तो जैसा कि टाइटल आप लोगों ने देख ही लिए, थंबनेल आपने देख ली है कि आज का व्लॉग जो है वो किस बारे में है। ये जी दराज ऐप से मैंने कुछ ऑर्डर जो है वो प्लेस किया था, तो उसी का रिव्यू और अनबॉक्सिंग आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ, जो कि काफ़ी यूज़फुल चीज़ें, यूज़फुल आइटम हैं जो कि मैंने दराज ऐप से ऑर्डर की थी। और 1-2 दिन में माशाल्लाह से मेरा जो ऑर्डर है वो मुझे रिसीव हो गया। 1-2 दिन के अंदर अंदर फ़ास्ट डिलीवरी है माशाल्लाह से, और बहुत यूज़फुल चीज़ें और जो कि मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगी ओपन करके। जब इस तरह कोई पार्सल वगैरह ओपन किया जाता है तो बच्चे जो हैं वो ऊपर मंडलाते रहते हैं, बहुत एक्साइटेड होते हैं देखने के लिए कि क्या मंगवाया मम्मा ने। हालांकि उनके काम की चीज़ भी नहीं होती, लेकिन फिर भी वो देखना चाहते हैं कि क्या है जो मम्मा ने मंगवाया है। तो ये एक बॉक्स जो है मैंने ये ओपन कर लिया, और इसमें फ़र्स्ट चीज़ जो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ ये है जी पॉट होल्डर। मीन के हीट रेजिस्टेंट पॉट होल्डर है ये। और मीन के अब इसके साथ जो गर्म बर्तन होते हैं चूल्हे के ऊपर से हम उतारने होते हैं, तो कपड़ा वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, पौने वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सिंपली ये जो है दोनों हाथों पे लगाकर हम इजीली पॉट को चूल्हे से रिमूव कर सकते हैं। और जी ये जो है ये इसमें आइस बनेगी। इसका नाम तो एग्जैक्ट मुझे अभी याद नहीं है, लेकिन इसका यूज़ जो है वो बहुत मज़े का है, काफ़ी यूज़फुल आइटम है ये। और इसके अंदर पानी डाल के इसके आइस जो है वो अंदर पानी आइस फ्रीज़ हो जाएगी, और वो हम अपने फेस के ऊपर जो हमारे ओपन पोर्स हैं उनके लिए हम वो आइस यूज़ करेंगे। और काफ़ी ज़्यादा ये यूज़फुल आइटम है, और मैं अक्सर देखती होती थी, तो मैं बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं ये ज़रूर मंगवाऊंगी एक दिन, और माशाल्लाह से आज मैंने वो मंगवा लिए। अच्छा जी, ये जो चीज़ है ना ये ग्लिटर है, और इससे मैं थोड़ी सी अनसेटिस्फाइड हुई हूँ, क्योंकि जहाँ से मैंने ऑर्डर किया था वहाँ पे उन्होंने लिखा था कि 3 शेड्स होंगी, बट मुझे एक ही शेड रिसीव हुई है। आई डोंट नो कि उन्होंने ऐसा क्यों किया है। तो मैं तो यही सोच रही थी कि मुझे 3 रिसीव होंगी, लेकिन बस ये गोल्डन में थी। तो मैंने सोचा चलो ये लिक्विड में है ग्लिटर, जो मेकअप के ऊपर हम ग्लिटरी टच देते हैं, ये वो है। और ये जस्ट एक ही मुझे रिसीव हुई है। खैर कोई बात नहीं, वैसे टेक्सचर इसका काफ़ी मज़े का है, काफ़ी यूज़फुल ये आइटम है, और बहुत मज़े की और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिल गई है। पहले तो मैं ये देख रही थी कि इतने कम प्राइस में 3 मिल रही हैं, तो मैं काफ़ी ज़्यादा खुश थी, लेकिन एक ही रिसीव हुई है। लेकिन खैर ये भी इतनी महंगी नहीं थी, ठीक है बस। अच्छा जी, ये था सर के जो गीले बाल हमारे होते हैं ना, उनको कवर करने के लिए ये टॉवल बना हुआ है। तो पहले भी मैंने 2 मंगवाए थे, वो ख़राब हो गए थे, तो अब ये मेरा दूसरी बार का एक्सपीरियंस है कि मैंने अब एक और मंगवा लिया है। अपने सर्दियों में ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होते हैं, क्योंकि हमें गर्मियों में तो हम बाल खुले छोड़ते हैं, थोड़ी देर बाद खुश्क हो जाते हैं, तो ज़रूरत नहीं पड़ती टॉवल में लपेटने की, लेकिन सर्दियों में इनकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। और आगे वैसे भी सर्दियाँ आने वाली हैं, तो ये मेरे काफ़ी काम आने वाला है। अच्छा जी, जो ये चीज़ थी ना, ये है जी ऑयल है, ऑयल स्प्रे बॉटल है, और अच्छी क्वालिटी है माशाल्लाह से। पैकिंग भी काफ़ी अच्छी उन्होंने की हुई, कांच में है ये, और ऊपर से इसका जो कैप है वो प्लास्टिक में है, और काफ़ी अच्छी है। मीन इसका हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, मीन सलाद वगैरह के ऊपर, सैलड अगर हम उसके ऊपर हमने कोई कोकोनट ऑयल या फिर आलमंड ऑयल या कोई भी वर्जिन ऑयल अगर हमने स्प्रे करना है, तो ये उसमें काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो। और उसके अलावा जब हम बेकिंग करते हैं, तो बेकिंग पैन के या बेकिंग ट्रे के अंदर जो हमने ऑयलिंग करनी होती है, ये उसमें भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। और जब हमने
कोई ऐसा ऑमलेट वगैरह फ्राई करना है कि हमें डाइट के दौरान ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना है, तो हम इसके ज़रिए भी स्प्रे करके ऑमलेट अपना ईज़िली बना सकते हैं और काफ़ी यूज़फुल चीज़ है ये। अच्छा जी, अब मैं इनको साइड पे रख देती हूँ। तो अब अपना मैं दूसरा वाला पैकेट जो है उसे ओपन करती हूँ और दिखाती हूँ कि उसमें क्या है। चीज़ें तो जी काफ़ी छोटी छोटी थी और काफ़ी रिजनेबल प्राइस में थी और इनके यूजेस भी काफ़ी मज़े के हैं। तो बस मैं देखा करती थी और आज देखे मैंने कि मंगवा भी लिया। और ये भी काफ़ी मज़े की चीज़ है। ये छोटी बॉटल्स हैं और साथ में ये छोटे छोटे जार दिए हुए उन्होंने। ये सफ़र के दौरान काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है कि जैसे हैंड वॉश, बॉडी वॉश या फिर कोई लोशन वगैरह या कोई भी मतलब कि लोशन, बॉडी लोशन है या हैंड वॉश है या कोई भी ऐसी आइटम जो हम यूज़ करते हैं अपने स्किन केयर में, वो हम इनके अंदर डालकर इजीली जो है वो अपने हैंड बैग में कैरी कर सकते हैं। तो मैंने वो इसलिए मंगवाया था और ये भी मैं देखा करती थी, तो मुझे काफ़ी शौक़ था कि मैं इसको भी मंगवाऊंगी और देखूंगी कि ये कैसा होता है। ये आपने भी शायद देखा होगा, इससे फ्रूट वगैरह कट होते हैं और काफ़ी खूबसूरत गोल से अंदाज में काटते हैं इससे फ्रूट। और ज़्यादातर जो वाटरमेलन इसके साथ काटते हैं बहुत प्यारा लगता है। और ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये 7 डेज़ के लिहाज से बॉक्सेस बने हुए हैं। ये पिल्स बॉक्स है, मीन के इसमें गोलियां वगैरह रखते हैं, टैबलेट वगैरह रखते हैं जो डेली बेसिस पे मेडिसिन ली जाती है। तो ये भी सफ़र के दौरान जब हमने कहीं जाना है तो हम अपने बैग में इसको इजीली कैरी कर सकते हैं। डेज़ के हिसाब से हम इसके अंदर टैबलेट वगैरह रख के इजीली हम इसको अपने बैग में कैरी कर सकते हैं। तो वो भी काफ़ी यूज़फुल आइटम थी। और ये जनाब जी ये सिलिकॉन मैट हैं और मैं इनकी ना बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, क्योंकि मैंने पहले भी ये ऑर्डर किए थे और मुझे यहाँ कहीं से भी नहीं मिले थे, तो मुझे दराज ऐप से ये मिले और मैंने पहले इनका यूज़ किया और मुझे इतने फ़ायदेमंद लगते हैं, यकीन करें मुझे बहुत पसंद है ये। तो पहले मैंने लिए थे वो एक्चुअली ये ख़राब हो गया था, फट गया था। और वो इतनी जल्दी फटते भी नहीं हैं, बस वो हमारे घर में कैट है ना, तो उसने बस नाखून वगैरह मार दिया और फट गया, वरना इतनी जल्दी ये फटते नहीं हैं। ये काफ़ी यूज़फुल चीज़ है, बस थोड़ी सी केयर करें ना तो ये काफ़ी देर तक हमारे साथ जाएगी। और इतनी एक्सपेंसिव भी नहीं है, बहुत कम प्राइस में हमें दराज ऐप से मिल रही हैं। मैंने 2 ऑर्डर की थी और मुझे था कि अलग अलग कलर्स में मुझे मिलेंगी, लेकिन खैर कोई बात नहीं, उन्होंने सेम कलर में ही मुझे दोनों दे दिए हैं। पहले मैंने मंगवाया था वो पिंक कलर में था और ये वाले जो हैं ये दोनों फ़िरोज़ी कलर में है, स्काई ब्लू कलर में आ गए हैं। खैर चलो, मेरी यूज़फुल चीज़ तो मुझे मिल गई है ना, चलो कलर से क्या लेना देना है, ठीक है। ये भी काफ़ी मतलब इससे हम जब रोटियां वगैरह बनाते हैं या ये बेकिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, तो काफ़ी इसके मज़े के यूजेस हैं, बहुत ज़बरदस्त है और मुझे तो ये बहुत पसंद है। और मेरा ये दूसरी बार का एक्सपीरियंस है कि मैंने इनको ऑर्डर किया है और मैंने 2 मंगवा लिए हैं कि अल्लाह ना करे अगर एक फिर से एक ख़राब होता है तो दूसरा मेरे पास मौजूद हो। असल वजह ये थी दराज ऐप से ऑर्डर करने की, मेन जो चीज़ थी वो ये सिलिकॉन मैट ही थे जो मुझे चाहिए थे। तो इनके वजह से मैंने फिर सोचा कि चलो खाली 2 मैट तो फिर ठीक नहीं लगेंगे, तो चलो कुछ और भी छोटी छोटी आइटम जो हैं वो ऐड कर ली जाएँ पार्सल में। तो मैंने फिर साथ में छोटी छोटी दूसरी आइटम जो हैं वो भी शामिल कर ली। अच्छा जी, ये अब एक और बॉक्स है, इसे भी मैं ओपन करके आप लोग को दिखाती हूँ कि जी इसमें क्या चीज़ है। इसमें भी काफ़ी मज़ेदार यूज़फुल चीज़ें हैं, यकीन करें मेरा दिल खुश हो गया है जो मैंने ऑर्डर किया है। मुझे जैसे चीज़ें मैंने देखी थी बिल्कुल वैसे मुझे रिसीव हुई हैं। ये भी काफ़ी मज़ेदार यूज़फुल चीज़ है। ये प्लास्टिक में है और अच्छी क्वालिटी में है और ये मैंने 2 मंगवाए हैं और काफ़ी लो प्राइस में मुझे मिले हैं और प्रोडक्ट भी काफ़ी ज़बरदस्त मज़े की है। और इनका यूज़ क्या है कि ये जब हम सफ़र में कहीं जाते हैं तो
इनके अंदर हम अपने पेस्ट और ब्रश वगैरह जो है वो रखते हैं। और हमारी फैमिली के माशाल्लाह अच्छे अफराद हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं 2 ले लेती हूँ कि अगर एक में ब्रश आ जाते हैं दूसरी में पेस्ट रख लूँगी, तो इसे इजीली हम अपने हैंड कैरी के अंदर इजीली कैरी कर सकते हैं। और फिर ढूंढना भी नहीं पड़ता ना, तो मुश्किल भी नहीं होती, आराम से बस इसके अंदर से निकाल के और हम अपने ब्रश वगैरह यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल चीज़ है और ये मुझे इतनी ज़बरदस्त लगी, इतनी मज़े की लगी ये चीज़ें। और काफ़ी ज़बरदस्त मटेरियल भी है, प्राइस भी काफ़ी रीज़नेबल थी। मेरे बच्चों को भी ये काफ़ी पसंद है, इतने शौक़ से पकड़ पकड़ कर देख रहे थे सारी चीज़ें और बहुत खुश हो रहे थे। अच्छा, ये जो चीज़ है ना, ये किचन में यूज़ होने वाला है। और जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये भी अच्छी क्वालिटी में था, मटेरियल काफ़ी अच्छा था, प्लास्टिक है। और इसमें लिक्विड लेमन मैक्स नीचे डाला जाता है और ऊपर वो फोम वाला जो स्क्रबर होता है ना, वो रखा जाता है। और जब हम इसको प्रेस करते हैं ना, ऐसे यहाँ फोम रख के हम जब इसको प्रेस करते हैं तो नीचे जो लिक्विड है वो खुद ऊपर आ जाता है और हमारा जो फोम है उसके ऊपर वो लिक्विड लग जाता है और फिर हम इजीली अपने बर्तन जो है वो वॉश कर लेते हैं। अच्छा, जो ये है ये सेट है ब्रश का, और ये चूल्हे वगैरह साफ़ करने के लिए हैं। और ये भी मैं सोचती थी कि मैं मंगवाऊंगी क्योंकि काफ़ी यूज़फुल लग रहे हैं, तो मैंने इनको भी ऑर्डर किया है। ये इनके बारे में मैं यही कहना चाहूँगी, इनका मैंने यूज़ किया है लेकिन कोई इतना ख़ास इनका इस्तेमाल नहीं है, बस वैसे ही थोड़े से अट्रैक्टिव लगते हैं, लेकिन इतना कोई ख़ास इनका मुझे फ़ायदा नहीं हुआ है। मैंने इनको यूज़ किया है, मैंने इनसे चूल्हा साफ़ किया था। खैर चूल्हा साफ़ तो हो गया था, लेकिन क्वालिटी ये है कि एक बार यूज़ के बाद ना कोई इतने ख़ास नहीं रह जाते ना, थोड़े से ना इसके दंदाने वगैरह ख़राब हो जाते हैं। अच्छा, ये जो चीज़ है ना, ये भी बड़ी मज़े की चीज़ है। ये भी 2 का पैक मिल रहा था और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस थी और प्लास्टिक में है। और अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या स्पैचुला टाइप चीज़ है, तो ये जनाब जी, जब हम बेडशीट डालते हैं तो हाथों के साथ हम बेडशीट को नीचे बेड के अंदर की तरफ पुश करते हैं ना, तो वो हाथों की ज़रूरत नहीं है। अब हम ये स्पैचुला टाइप जो आइटम है ना, इसी के साथ हम बेडशीट पुश करेंगे तो बहुत इजी रहेगा। अच्छा जी, ये सिलिकॉन में एक फैनल है, सॉरी क्या इसको कहते हैं, फैनल ही है आई थिंक। ये फैनल है और ये भी काफ़ी यूज़फुल है। इसको आप कम स्पेस में भी रख सकते हैं, हैंग कर सकते हैं जब ज़रूरत हो। इसको खोल के हम किसी भी चीज़ में कोई ऑयल वगैरह डालना हो या कोई भी लिक्विड आइटम जो है हमने डालनी तो इसका यूज़ कर सकते हैं। ये भी मैंने सोचा कि चलो ज़रूरत ही मुझे इसकी, तो मैंने ये भी बाय कर ली और काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी है और ज़बरदस्त है, सिलिकॉन में है और ज़बरदस्त है। अच्छा, ये थम्स हैं और ये हुक्स हैं और इतनी ये क्यूट लगती हैं वॉल पे लगी हुई। और मैंने पहले भी ये ऑर्डर की थी, ये मेरा सेकंड टाइम का एक्सपीरियंस है, मैंने और ऑर्डर किए हैं। तो इंशाल्लाह जब मैं इनको अपने वॉल पे सेट करूँगी तब भी आप लोग को ज़रूर दिखाऊंगी कि इसका इस्तेमाल मैं कहाँ पे कैसे करती हूँ। जी, यहाँ पे मेरे बच्चों ने और मैंने बनाना शुरू कर दिया कि ये कैसे बना हुआ है, तो आप बताइएगा कि आप किसने ठीक बनाया, मैंने बनाया या मेरी बेटी ने ठीक बनाया। तो बस ऐसे हम कोशिश करते रहे कि किस तरह से ये थम्स जो है थम्स अप बने हुए हैं। अच्छा जी, ये जो थी ये एक रैक टाइप चीज़ मीन के लिपस्टिक रखने के लिए है, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है ये भी। और ख़ाली लिपस्टिक ही नहीं, हम इसमें पीछे वाली साइड पे लाइनर, मस्कारा वगैरह और इस तरह की चीज़ें भी रख सकते हैं, कंसीलर ये वो, और आगे हम लिपस्टिक वगैरह रख सकते हैं। तो ये भी इतनी ज़बरदस्त चीज़ है, यूज़फुल चीज़ है। अच्छा जी, यहाँ पे मैं सारी चीज़ों को सेट कर रही थी ताकि एक स्क्रीन पे मैं आप लोगों को तमाम चीज़ें जो हैं वो एक साथ दिखा सकूँ कि मैंने क्या क्या ऑर्डर किया है। और माशाल्लाह सारी चीज़ें काफ़ी ज़बरदस्त हैं, काफ़ी यूज़फुल हैं और मेरे ख्याल से इतनी एक्सपेंसिव भी नहीं है, बिल्कुल रीज़नेबल प्राइस है। और मैं दराज ऐप से काफ़ी दफ़ा ऑर्डर कर चुकी हूँ और माशाल्लाह से जो ऑर्डर करती हूँ सेम वही ऑर्डर रिसीव होता है माशाल्लाह से। प्राइस भी बहुत अच्छी होती है और मैं बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ दराज ऐप से।
अच्छा जी, आई होप कि आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। तो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर करें, और अगर मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ जो मैंने सारी चीज़ें सेट कर ली थी, और देखें जी ये सारी चीज़ें मैंने ऐसे रख दी हैं ताकि आप लोग को सब एक साथ दिखा सकूं। अच्छा जी, यहाँ एक और पार्सल था छोटा सा, तो मैंने सोचा चलो इसका भी रिव्यू देती चलूँ। और ये भी इतनी मज़ेदार चीज़ है, इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि मैं कहती हूँ बहुत ही अलग किस्म की चीज़ है। और ये मैंने दराज ऐप से नहीं, ये मैंने टिकटॉक पे एक मुझे लिंक शो हुआ था। आप देखते हैं ना, जैसे टिकटॉक देख रहे होते हैं, स्क्रॉल कर रहे होते हैं, तो अचानक से आके आ जाते हैं कोई ना कोई लिंक, और बाय का ऑप्शन भी होता है। तो बस मैंने वहीं से इसको क्लिक किया, मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी चीज़ें। और ये जी दुआओं का पैकेज है, इसके अंदर हम डेली बेसिस पे 10-12 जो हमारी आम जो दुआएं हमारी यूज़ होती हैं, तो ये काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। हम अपने बच्चों को इस तरफ लगा सकते हैं ताकि चलते फिरते बच्चे जो इनको देखते रहें और पढ़ते रहें, और ऐसे हमें याद हो जाती हैं दुआएं, तो फिर हमारी आदत भी हो जाती है वॉशरूम जाने की, वॉशरूम से निकलने की, खाना खाने की, खाना खाने के बाद की दुआएं, इनफैक्ट घर से निकलने की, घर में दाखिल होने की सारी दुआएं हैं। और ये पूरा पैकेज काफ़ी ज़बरदस्त है, और माशाल्लाह से ये भी मुझे जल्दी ऑर्डर हो गया था, और काफ़ी ज़बरदस्त ये चीज़ें हैं। और मैं कहती हूँ कि आप लोगों को भी अपने घर में अपने बच्चों के लिए इस तरह की चीज़ों का इंतखाब करना चाहिए, ताकि बच्चे भी जो हैं उनका भी रुझान इस तरफ हो, और आपको भी सवाब हो और बच्चों को भी सवाब हो। अच्छा जी, ये था मेरा आज का व्लॉग, और आई होप कि आपको पसंद आया होगा। और अगर आप लोगों को लगता है कि मैंने आप लोगों को कुछ सिखाया है या कुछ नया दिखाया या बताया है, तो काइंडली वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें अगर आप न्यू हैं, और जिन्होंने कर लिया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार फिर से मैं अपनी तमाम आइटम्स जो हैं वो आप लोगों को एक ही जगह पे रख कर दिखा रही हूँ, ताकि आप लोग सब देख लें कि कौन सी चीज़ कैसे है। अच्छा जी, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।